दोस्तों एक दिन तेज हवा चली तो चिड़िया का एक बच्चा पेड़ के कंधे में फंस गया। चिड़िया ने पेड़ से रिक्वेस्ट किया कि मेरे बच्चे को वापस कर दो, पर पेड़ ने ऐसा नहीं किया। चिड़िया बोली मैं तुझे बर्बाद कर दूंगी वरना मेरा बच्चा मुझे वापस दे। पेड़ हंसकर बोला चिड़िया तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। चिड़िया बोली ठीक है। इतना कहकर चिड़िया बढ़ई के पास गई और बोली उस पेड़ को काट दो, वो मेरा बच्चा वापस नहीं कर रहा। बढ़ई बोला मेरे पास समय नहीं है। चिड़िया उसकी शिकायत लेकर राजा के पास गई और बोली महाराज बढ़ई को सजा दो, वह पेड़ नहीं काट रहा और पेड़ मेरा बच्चा नहीं दे रहा। राजा ने चिड़िया को डांट कर भगा दिया। चिड़िया हाथी के पास गई। उसने हाथी से कहा अगली बार जब राजा तुम्हारी पीठ पर बैठे तो उसे गिरा देना, क्योंकि राजा बढ़ई को दंड देने को तैयार नहीं, बढ़ई पेड़ काटने को तैयार नहीं और पेड़ मेरा बच्चा देने को तैयार नहीं। हाथी ने भी उसे मना कर दिया। अब चिड़िया चींटी के पास गई और बोली तुम हाथी के सूंड में घुस जाओ। चींटी बोली जा जा मैं ऐसा नहीं करने वाली। चिड़िया अनुरोध करते करते थक चुकी थी, इसलिए उसने चींटी से कहा अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं तुझे मार डालूंगी। इतना सुनते ही चींटी भागी भागी हाथी के पास गई। हाथी राजा के पास पहुंचा और राजा बढ़ई को पेड़ काटने का आदेश दे दिया। जब बढ़ई पेड़ काटने गया तो पेड़ रोते हुए बोला आप मुझे मत काटो, मैं एक माँ के बच्चे को वापस कर दे